दोस्तों, यहाँ हम पक्षियों को खिला रहे हैं क्या, नमकीन। देखो हमारे ऊपर कौन कौन पक्षी अभी आते हैं। आओ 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 आओ, ये देखो आ गए। कुत्तों की वजह से नहीं खा पा रहे। ये जो कुत्ते हैं ये भी भक्त हैं। देखो ये आ गए, लेकिन क्या बताएं। आओ, ये देखो, आओ आओ, देखो अभी आते हैं। देखो पक्षी कितने जानते हैं, हित हित अनहित पशु पक्षी जाने। आओ, ये देखो दोस्तों, ये कोई जादू नहीं है, ये प्रेम होता है दोस्तों। तो फ्री टाइम में कुछ ना कुछ करते रहो दोस्तों, हार्ड वर्किंग करते रहो, मेहनत। लेकिन ये मेहनत नहीं है, इसे कुछ अलग कहेंगे। एक नमकीन हमारी डली हुई है, लेकिन कुत्तों की वजह से किसी ने नहीं उठा पाई। ये देखो, ये देखो कौवा, इतने जानते हैं ये लोग। ये देखिए कितना रमणीक दृश्य है दोस्तों। हमारे साथ हैं लोहा सिंह, और इस समय बटुक भैरव जी मंदिर पर हम ही लोग हैं बस। और इनकी कहानी बहुत अलबेली है, लोहा सिंह की कहानी, लोहा सिंह की अनसुनी कहानी। तो दोस्तों लोहा सिंह, और बताओ। बस सब कृपा है इनकी। बकड़ भैरवनाथ की 11 बजे बुला लें, 12 बजे बुला लें, 2 बजे बुला लें रात के, जितने कहने इच्छा हो आराम से रह रहे, खाए रहे, मस्त सब चीज़ें। जंगल भरी वास्ता है, शुद्ध हवा है, शुद्ध वातावरण है, नदी का किनारा है। यहाँ बहुत पुराने से 700 वर्ष पुराना मंदिर है। यहाँ अच्छे अच्छे श्रद्धालु आते जाते रहते हैं, अच्छे अच्छे साधु इस जंगल के आसपास भैरवनाथ के हमारे रहते हैं। और दोस्तों कि यहाँ की प्रकृति जैसी है, और यहाँ इतना नेचुरलिटी इतनी गुड है यहाँ की, कि यहाँ के पशु पक्षी भी जानते हैं हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आपने देखा ही होगा कि आवाज़ लगाने पर किस प्रकार ये आ जाते हैं पक्षी। आदमी कहता है कि पितृपक्ष में ही कौओं को खिलाना चाहिए, और कई जगह कौए नहीं आते, तो प्रतिदिन खिलाओ इन लोगों को, कोई दिक्कत नहीं है। तो कुछ ना कुछ डालते रहो। देखो लोहा सिंह डालेंगे और कौवे आएंगे। कुत्ता की वजह से ये नहीं आ पाते, अभी आते ही होंगे कुछ ही देर में। ये देखिए आने लगे, अभी आते होंगे। आओ, ये देखिए अभी लोहा सिंह ने नमकीन डाल दिया। भाई कुछ ही समय के बाद पक्षी यहाँ आ जाएंगे। ये देखिए दोस्तों आने लगी। क्या है ये देखिए जी, यहाँ नहीं पहुँच जाती मटक के। ना खें इन्हें तो मिल गई, नहीं वाली हैं। क्योंकि कौवा जो पक्षियों में होता बहुत ही चतुर होता है। देखो वहाँ पहुँच गए, इतने ये लोग चतुर होते हैं। साथियों, जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करते हैं आप लोग ठीक ही होंगे। और हमें समय बटुक भैरव जी पर और लोहा सिंह हमसे बड़े ही प्रसन्न हो गए हैं। यूट्यूब में आइए, और ये सुबह सुबह इनकी इच्छा थी कि हम आपको कुछ देना चाहते हैं। ये इच्छा थी कि हम कुछ बटुक केडी को कुछ प्रदान करें। क्या देना चाहते हो लोहा सिंह? मैं से बहुत मानता हूँ, जी जान से चाहता हूँ, जैसे चाहता हूँ, तन मन धन से। जैसे मेरे 2 भानेज वो हैं, तीसरा मेरा भानेज ये। मैं 500 रुपए प्रदान कर रहा हूँ हंसी खुशी से उनके लिए, पूरे जीवन के लिए। जैसे हमारे 2 भांजे वो हैं, मेरे कक्का खड़े हुए हैं,
इनके लिए 10 रुपए प्रदान करता हूँ, 20 नहीं 50 देंगे। मुझे बताओ कि YouTube पे तुम आए तो कैसा लगो? हमें बहुत अच्छा लगा, यहाँ इतना अच्छा लगा जिसकी कोई सीमा नहीं। मैं तो यही सोच रहा हूँ घर जमीन सब खत्म करके यही भैरवनाथ पर जाएंगे। 500 रुपए प्रदान कर रहे हैं बड़े ही प्रसन्न होकर। तो लोहा सिंह हम महाराज की तरह मानते हैं इनको, महाराज की तरह मानते हैं। हमारे तो महाराज में है, दो जी है। 500 रुपए दिए हैं बड़े ही प्रसन्न होकर। तो लक्ष्मी मैया की जय हो। हमारे साथ लोहा सिंह ऐसी मस्त रहो, मस्त। 50 रुपए काम था चाचा, कौन खुशी में दे रहा है जा बताओ? हम खुशी में दे रहा है, ये हमारे बहुत अच्छे व्यक्ति हैं। रात मैं तो डर गई। 8 बजे आए, 9 बजे आए, 11 बजे आए, 12 बजे आए, 1 बजे आए। सेवा करते हैं और पूरे भैरवनाथ की सेवा करते हैं, झाड़ी लगाते हैं, सब कुछ करते हैं। अगर भोजन ना मिले तो भोजन के लिए रात के हम 1 बजे आए, 2 बजे आए, 3 बजे आए, शुरू देते हैं। जय हो, जय बकड़ भैरवनाथ की सिंह। तो दोस्तों नलोवा सिंह को काफ़ी जानकारी है यहाँ क्षेत्र के बारे में, और कई बारे में जानकारी ने अच्छी है। और इन्होंने कई राज्य घूमे हैं, कई राज्यों का टूर किया है इन्होंने। ये कोई साधारण नहीं है, लेकिन बढ़िया है कि क्षेत्र में ऐसे लोग भी मिल जाते हैं। जय श्री राम, जय बड़गना। चाचा सुबह का टाइम है, क्या कहेंगे? सुप्रभात सुप्रभात सुप्रभात। तो भैरव जी के ढंगा रहेंगे, वो दोनों तुम रहोगे, दोनों हम भी रहेंगे। आप चले जाओगे तो हम भी चले जाएंगे। तो दोस्तों ये लगन है, ये प्रेम है दोस्तों हमारे साथ। इसमें जय जय श्री राम, जय बड़गना। पक्षियों की चहचहाट, ये देखिए कितने पक्षी हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पक्षियों को सुबह सुबह दाना डाले जाते हैं। ये देखिए, बेजुबान पक्षी, ये देखिए।